हेलो दोस्तों, मैं प्रणब महतो और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बहुत सारे फ्रेंड ने मेरे को कमेंट करके बताया था और मैसेज करके व्हाट्सएप में मैसेज करके भी बताया था। सर, मेरा स्पिन तो कर रहा हूँ ड्रीम एड का, मेरा रिडीम नहीं हो रहा है। उसको वॉलेट में ट्रांसफ़र देखिए, यहाँ ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है ये स्पिन बैलेंस का। ठीक है, तो मैं अभी जो दिखाऊंगी कैसे स्पिन वाले को यहाँ ट्रांसफ़र करना है। ठीक है दोस्तों, अभी इसको क्लिक कर दिया। इसके क्लिक करने के बाद यहाँ क्लिक कर दिया, इसका जो प्रोसीड है प्रोसीड यहाँ क्लिक कर दिया। उसके बाद देखिए 3 स्टेप। ठीक है, यहाँ क्लिक कर दिया। यहाँ देखिए एक ऐड मिल गया है, ये ऐड को मैं क्लिक कर दिया। ठीक है दोस्तों, यहाँ देखिए एक कंप्लीट हो चुका है और 2 कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट ऐड आएगा, उसको भी कंप्लीट करना है दोस्तों। वन मिनट। देखिए ये आ चुका है, यहाँ बैक कर दिया। उसके बाद नेक्स्ट ऐड आ गया है, उसको भी क्लिक कर दिया। जैसे क्लिक कर दिया, ये फाइनल ऐड आएगा दोस्तों। यहाँ देखिए फाइनल ऐड आ चुका है, इसको क्लिक कर दिया। देखिए जैसे क्लिक कर दिया, यहाँ रिडीम हो गया है दोस्तों। ठीक है, ऐसे ही क्लिक करना है, जो ऐड आएगा मतलब ये जो ऐड आएगा इसको क्लिक करना होगा, नेक्स्ट क्लिक करना होगा, नेक्स्ट क्लिक करना होगा और बैक करना होगा। जैसे ही बैक हो जाएगा तो ऐसे आपका वॉलेट से यहाँ कॉइन रुपीज़ में कन्वर्ट हो जाएगा दोस्तों। यहाँ देखिए थोड़ा रिप्लेस करता हूँ, यहाँ देखिए ऐड हो चुका है दोस्तों, हो चुका है ना। ऐसे ही कन्वर्ट करना है और मेरा अगर मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दिए कि मैं ऐसे ही वीडियो ले आता हूँ कि MLM प्लान का जो लीगल कंपनी है, जिसका PDF है, जिसका लीगल डॉक्यूमेंट्स है, ऐसे ही मैं वीडियो लाता रहूँगा। और अगर मेरा चैनल को वीडियो को अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। ठीक है दोस्तों, थैंक यू, ऑल द बेस्ट, जय हिंद। दोस्तों, ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारी चैनल को और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें।